Respected teachers, my colleagues, Assalamu alaikum. I, Jugnu Parveen, PG Scholar, Department of Ilmul Adwiya. Today I am here to present my synopsis presentation. The top title of my topic is Anti-hyperlipidemic activity of Zarawan Mudharaj on high fat diet induced hyperlipidemia in animal model. Before I start with my presentation, the contents are introduction, need for the study, review literature, objective of the study, materials and methods, methodology and references. Introduction. So what is hyperlipidemia? जैसा कि हम सब जानते हैं hyperlipidemia क्या है. Now we'll have a brief intro about hyperlipidemia. Hyperlipidemia refers to abnormally increased level of one or more lipids like cholesterol, triglyceride, low density lipoproteins and HDLs, high density lipoproteins caused by abnormal lipid metabolism or their transports. Mainly hyperlipidemia is caused by dietary disorders, genetic disease like familial hypercholesterolemia and other diseases, diabetes, obesity and cardiovascular diseases. It can lead to a variety of complications including atherosclerosis, arteriosclerosis, cerebral infarction, impaired vision, etc. Excessive lipid level can also block the blood vessels. जिस दिखाया गया है कि जो हाइपरलिपिडेमिक पेशेंट है उसमें कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होने के जो चांसेस हैं वो आम इंसान के मुकाबले में 2 times ज्यादा होते हैं. अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट बाय WHO 2016 ऑफ हाइपरलिपिडेमिया इन मेनी कंट्रीज अबाउट 4 million डेथ जो होता है वो हाइपरलिपिडेमिया के कारण होता है हर साल. लेटेस्ट मॉनिटरिंग ऑफ एडवांस नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, जैसा कि हम लोग जानते हैं हाइपरलिपिडीमिया या कार्डियोवैस्कुलर डिजीज जो है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज के अंदर में आते हैं. तो जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का जो डेटा है 2017 के अकॉर्डिंग WHO के अकॉर्डिंग वो 70% है, जिसमें से कार्डियोवैस्कुलर डिजीज जो है वो 20 से 30% मोर्टेलिटी रेट बताया गया है. जो प्रीवेलेंस है हाइपरलिपिडीमिया का वो वेरी करता है अकॉर्डिंग टू एज, सेक्स एंड ज्योग्राफिकल कंडीशन के उसमें. तो अगर एज 30 to 40 इयर्स है तो इसकी टेंडेंसी हाइपरलिपिडीमिया की जो टेंडेंसी है वो हाई है, और अगर एज मोर देन अराउंड 60 या मोर देन 60 है तो इसकी जो प्रीवेलेंस है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं. मेल्स जो है ज़्यादा प्रोन होते हैं फीमेल्स के मुकाबले में, और अर्बन पॉपुलेशन में प्रीवेलेंसी जो है ज्यादा पाया गया है एज कम्पेयर टू रूरल. ये एक एनिमेशन है जिसमें दिखाया गया है कि कैसे हाई फैट डाइट जो है हमारे बॉडी को इन्फेक्ट करती है. The longer the cholesterol sits in the artery walls, the harder it gets. Eventually, the patient gets so large and hard that it cracks. Clots form around the crack. This clot can block the artery, causing a heart attack or stroke. It's never too late to change to protect your heart. Think about your future, being there for your family, your plans and dreams. Could your cholesterol at risk of heart attack or stroke be this? There are small steps you can take today to lower your risk. If you smoke, stop smoking. Make heart-healthy eating and drinking choices. Move more, lose weight, talk to a doctor about medications. Now moving to the need for the study. Hyperlipidemia is one of the most common risk factors for cardiovascular disease. An increased level of cholesterol is responsible for atherosclerosis, stroke, peripheral artery disease, myocardial infarction, gallstone, etc. Currently, hyperlipidemia is treated using lipid-lowering agents
like statin, bile acid resins, selective cholesterol absorption inhibitors, etc. But these drugs produce lots of side effects like constipation, bloating, anemia, hair loss, etc. So we have to search an alternative of anti-hyperlipidemic drugs through the herbal medicine. हमारे जो फिजिशियंस हैं लाइक हिप्पोक्रेट्स है, जालेनुस है और इस्माइल जोजानी है, उन्होंने बहुत सारे ड्रग्स के बारे में जिक्र किया है और बताया है कि ये ड्रग्स जो है समन्वय मुखरित और समन्वय मुखरित लाइक डिसऑर्डर्स जो हैं उसमें काफ़ी बेनिफिशियल है. और इसमें से कुछ ड्रग्स पे जो है रिसर्च हो चुकी है और वो ड्रग्स ये हैं, रिपोर्टेड हैं. जैसे लुकेमक्सूल है, लुकेमक्सूल पे जामिया हमदर्द में स्टडी हुई है, हाइपोलिपिडमिक एक्टिविटी देखा गया है और एंटी ग्लाइसेमिक एक्टिविटी भी देखा गया है, एंटी हाइपरग्लाइसेमिक एक्टिविटी. करप्स पे भी हाइपोलिपिडमिक एक्टिविटी देखा गया है. इजिप्ट में एक पेपर है इजिप्ट का, वहाँ पे देखा गया. और सुंदरूस है, सुंदरूस पे स्टडी हुआ है, ये नियम में हुआ है, उसमें एंटी ओबेसिटी एंड हाइपोलिपिडमिक एक्टिविटी देखा गया है. सुदाब है, सुदाब में भी एंटी हाइपरलिपिडमिक एक्टिविटी पे रिसर्च हुआ है नियम में. और कलौंजी पे हुआ है डिसलिपिडमिक इफेक्ट देखा गया है. ये सारे रिसर्च हो चुके हैं जिनके बारे में हमारे अतिबा ने जिक्र किया है और ये साइंटिफिकली वैलिडेटेड भी है. ड्यू टू इंक्रीज प्रोग्रेसिवनेस ऑफ हाइपरलिपिडीमिया देयर इज नीड टू एक्सप्लोर मोर इफेक्टिव एंड सेफ ड्रग हैविंग एंटी हाइपरलिपिडमिक effect with scientific database. Zaravan Mudaraj is known to have Muhaz effect as mentioned by eminent Yunani scholars Ibn Sina and Ismail Jurjani. Unhone bataya hai, unhone likha hai ki ye beneficial hai aur menomophrit like disorders mein beneficial hai. In review of above, this study is designed to investigate anti-hyperlipidemic activity effect of Zaravan Mudaraj in Vistarac with aim to search safe and effective medication for better management of hyperlipidemia. Review literature. ये diagram है, इसमें fat metabolism दिखाया गया है. जब हम fat लेते हैं diet में fat लेते हैं तो वो small intestine में bile juice के presence में emulsify होता है fat. उसके बाद ये diet जो fat है छोटे छोटे पार्टिकल में टूटते हैं, उसको काइलोमाइक्रोन कहा जाता है. तो काइलोमाइक्रोन जो है वो डायरेक्ट ब्लड में नहीं आता है, पहले ये लिम्फेटिक चैनल्स में जाता है, उसके बाद लिम्फेटिक चैनल में पूरे बॉडी में सर्कुलेट होगा, फिर सबक्लेवियन वेन के थ्रू ब्लड सर्कुलेशन में आता है. उसके बाद ब्लड सर्कुलेशन से फिर ये फर्दर लीवर में इसका सिंथेसिस होता है. और लीवर में जाने के बाद जो काइलोमाइक्रोन है, क्योंकि ये ट्राइग्लिसराइड के फॉर्म में रहता है, तो फैटी एसिड प्लस अल्कोहल का कंपोजिशन होता है, जो इसका फर्दर सिंथेसिस होके वेरी लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन में कन्वर्ट होता है काइलोमाइक्रोन. और वेरी लो डेंसिटी फिर उसका लाइपोलाइसिस होता है, फर्दर मेटाबोलाइज होता है, इंटरमीडिएट डेंसिटी लाइपोप्रोटीन में कन्वर्ट होता है, फिर लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन में कन्वर्ट होता है, जो कि बहुत ही खराब लिपिड माना जाता है लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन को. उसके बाद ये सर्कुलेशन में जाता है. तो एक तो बना बनाया हुआ कोलेस्ट्रॉल ले रहे हैं, फैट इंटेक कर रहे हैं, तो जिसके वजह से जो है लिपिड का लेवल हमारे बॉडी में ज्यादा हो रहा है. एक कार्ब की वजह से भी होता है, जब हम कार्बोहाइड्रेट ज्यादा इंटेक करते हैं, कार्बोहाइड्रेट का जो है ग्लूकोलाइसिस होता है लीवर में, तो पाइरुवेट और ग्लिसरॉल में होता है. ग्लिसरॉल अल्कोहल होता है और फैटी एसिड और अल्कोहल के कम्पोजिशन से ट्राइग्लिसराइड बनता है, तो उस वजह से भी हमारे बॉडी में कोलेस्ट्रॉल लेवल ज्यादा होता है अगर फैट और कार्ब्स अगर ज्यादा इस्तेमाल करेंगे तो. यूनानी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग जो डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो चार स्टेज में बताया गया है, हजमे मेदी, हजमे कब्दी, हजमे उरूकी और हजमे उजवी होता है. तो जो डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो उसको जो मेंटेन करती है वो हरारते गरीजिया के प्रेजेंस में होता है डाइजेशन, और हरारते गरीजिया को तबीयत मेंटेन करती है. अगर हरारते गरीजिया जो है एतदाल पे रहेगा तो इन मतलब डाइजेशन जो है
वो नॉर्मल फंक्शन नॉर्मल होगा, लेकिन अगर एतदाल से ज्यादा हो जाएगा तो जो टिश्यू के अंदर जो फ्लूड पाए जाते हैं उनको जलाता है, और अगर एतदाल से कम होगा तो इमैच्योर अखलाक पैदा होते हैं। ये फ्लो चार्ट है जो स्मॉल इंटेस्टाइन से लीवर की तरफ जाता है। ये फेज वन है जिसको हजमे मेदी के मेदी कहते हैं, मेदी का स्टेज है, और हजमे कब्दी जो लीवर में सिंथेसिस होता है, डिटॉक्सिफिकेशन होता है, अखलात पैदा जो तौलीद अखलात होते हैं तो वो लीवर में होता है, तो इसको फेज टू कहा गया है। उसके बाद जो अखलात पैदा होते हैं वो वेसल्स में सर्कुलेशन में जाता है रोक के, तो वेस्कुलर फेज होता है ये, और एक सेल का जो है सेल का जो ऑक्सीडेशन होता है उसमें होता है, ये फोर स्टेजेस में है। तो बेसिकली जो यूनानी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हाइपरलिपिडीमिया जो होता है वो लीवर में बरूदत की वजह से होता है, तो लीवर की बरूदत की वजह से या हजमे कब्दी के डिरेंजमेंट की वजह से हाइपरलिपिडीमिया पैदा होता है। ये फ्लो चार्ट है एक पैथोफिजियोलॉजी केस में। इंक्रीज बरूदत ऑफ लीवर, इम्प्रॉपर डाइजेशन ऑफ काइम, लीवर में अगर बरूदत की ज्यादा हो जाता है तो डाइजेशन नहीं हो पाता है काइम का, जिसके वजह से जो अखलात है वो रॉ रह जाते हैं, तो उसमें जो है बलगम की ज्यादती हो जाती है वो अखलात में, और बलगम की ज्यादती से जितने भी स्टेजेस हैं फोर स्टेज वो चेंज हो जाते हैं, उसकी वजह से इम्बेलेंस होता है। ये जो ब्लड है बात सर्कुलेशन में जाती है, लेकिन अगर जो वेसल्स है उसमें जरा सा भी बरूदत होगा तो वहां पे वो फैट डिपॉजिट होने लगता है, और डिपॉजिट होने से वजह से एथेरोस्क्लेरोसिस या फिर आर्टेरियोस्क्लेरोसिस जैसी बीमारी होती है, और अगर टिश्यू में कोल्डनेस है तो वहां पे फिर डिपोजिशन होने लगता है फैट का। बेसिकली हाइपरलिपिडीमिया कैन बी रिलेटेड टू डिरेंजमेंट ऑफ लेवल ऑफ हजमे कब्दी। यूनानी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग जो हाइपरलिपिडीमिया है वो फ्लेगमेटिक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर बताया गया है, तो ये बलगमी अमराज है, तो इसमें जो इलाज किया जाता है जो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ यूनानी मेडिसिन का इलाज भी जिद है, तो उसके जो बलगमी अमराज है तो उसके अपोजिट मिजाज के दवाई उसको ट्रीट करेंगे। जरावन मुदरज फैमिली एरिस्टोलोकिया बोटेनिकल नेम एरिस्टोलोकिया रोटेंडा फैमिली एरिस्टोलोकी मुदरज। मुदरज इसलिए बेसिकली कहते हैं जो इसके रूट्स हैं वो गोल शक्ल की होती है, तो इस वजह से इसका नाम मुदरज दिया गया है। जरावन मुदरज हैज राउंडेड रूट लाइक बिटलनट स्मॉल पेरिनियल हर्ब ग्रोइंग अबाउट 2 feet in height. The root is about 5 to 25 centimeter long, hard, tuberous होता है, placentiform and conical in shape. Stems arising from root are unbranched, slender. Alternate and smooth edge. The flowers are situated solitary in axils of leaf. Outer leaves are tubular. आउटर सरफेस इज येलो एंड इनर सरफेस इज ब्राउन। जो फ्लावर का कलर होता है वो इनर में ब्राउन ऑरेंज ब्राउन होता है और बाहर में येलोइश कलर का होता है। ऑलमोस्ट जो ऑल ओवर प्लांट का टेस्ट होता है और स्मेल आती है, एरोमेटिक होता है, और इसका जो पार्ट यूज होता है वो कम रूट किया जाता है इसका। फंक्शंस ऑफ जरावन मुदरज रूट ऑफ जरावन मुदरज मुहजिल एंड दैट इज इमेशिएटिंग इफेक्ट जाली मुसिल मुहलिल मुदिरहस मुलियन मुनके मैदा स्टमक स्केवेंजर मुखरिज बलगम मुफत्ते एंड मुकवियबा। तो इसमें जो मैंने इसको चूज किया है बेसिकली मुहजिल इमेशिएटिंग इफेक्ट के वजह से मैंने इस स्टडी में इसको लिया है। हाइपरलिपिडीमिया के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं इसमें एसिटोलिक एसिड होता है, एसिटोलिन होता है, एल्कलॉइड्स होते हैं, फ्लेविनोइड्स होते हैं, टैनोइड्स होते हैं। इसके कारण से
स्टडीज हुई है, हेपेटोप्रोटेक्टिव स्टडीज हुए हैं, CCL4 इंड्यूस हेपेटोटॉक्सिसिटी इंड्यूस किया गया था, में कि SGPT, SGOT और अल्कलाइन फॉस्फेट जो है उसके लेवल को काफी हद तक इसमें कम किया गया स्टडी में बताया गया, और बेनिफिशियल हेपेटोप्रोटेक्टिव इफेक्ट इसमें पाया गया है, एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी देखा गया है, और जो ड्रग टॉक्सिसिटी होता है जैसे प्रिडनिसोलोन है, टेट्रासाइक्लिन है, ये सब ड्रग का जो इफेक्ट टॉक्सिसिटी है उसको उसके उसको कम करने के लिए एक स्टडी हुई है और काफी बेनिफिशियल पाया गया है। टीरियाक एंटीडोट भी है तो उसमें काम किया गया है। टेम्परामेंट हॉट एंड ड्राई होता है सेकेंड दर्जे का, और जो इसका ह्यूमन डोज है वो 4 to 7 grams है, और एनिमल डोज कैलकुलेटेड बाय कन्वर्जिंग ऑफ 7 factor 7। ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्टडी टू इवेलुएट द फिजिको केमिकल स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ ज़रावन मुदरज, टू इवेलुएट द एंटी हाइपरलिपिडेमिक इफेक्ट ऑफ ज़रावन मुदरज इन विस्टराइड, टू सीक कॉस्ट इफेक्टिव एविडेंस बेस्ड अल्टरनेटिव फॉर एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग्स, टू वैलिडेट द क्लेम्स ऑफ यूनानी फिजिशियंस। मटेरियल्स एंड मेथड्स, सोर्स ऑफ द apparatus, the extract will be concentrated in rotator flask evaporator, the residue will be dried in desiccator and will be used for this experiment. Physicochemical analysis mein iska isme physicochemical analysis mein ash value dekhte hain, viscosity dekhte hain, aur usme solubility dekhte hain, moisture content dekhte hain to evaluate the quality of drug. Animal study here, there is 3 to 4 month old Victor albino rats of weight around 150 to 200 grams of each. Other sex will be selected. All the animals will be purchased from laboratory animal facility, Patna, Bihar. Before each experiment, the animal will be acclimatized. क्योंकि उसको अपना एनवायरनमेंट में एडजस्ट करने में उसको एक हफ्ते के लिए रखेंगे एनवायरनमेंट एडजस्ट करने के लिए। द हाउस इज क्लीन प्रोपेलन बाय लीन केज, ईच एनिमल विल बी केप्ट इन सेपरेट केज, द एनिमल विल बी केप्ट एट रूम टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस, ह्यूमिडिटी 45% to 55% 12 hour डार्क एंड लाइट साइकिल, स्टैंडर्ड डाइट एंड वाटर एटमोस्फेयर। Experiment protocol and procedures of animal care in accordance with CPC CEA guidelines. Methodology: hyperlipidemia will be induced in Wister rats by feeding them high fat diet and observe 4 to 6 weeks. For a normal control group, which have except for normal control group, which have will be fed only control diets. At the end of total cholesterol serum will be obtained, and the animal which have greater than 250 mg cholesterol level, 250 mg per deciliter, that will be selected for this study. The control diets or high fat diets hain, control diet mein wheat hai aur 22% ka 22.5% hai, roasted bengal grams hai 52.6 grams, skimmed milk hai, कैजिन है, ये कंट्रोल डाइट है, और ये है हाई फैट डाइट है जिसमें कि कोलेस्ट्रॉल 10% इंक्रीज किया है और कोकोनट ऑयल 9% इंक्रीज किया है इससे इंड्यूस कर। स्टडी डिजाइन, इसमें मैंने 5 ग्रुप बनाया है जिसमें कि हर ग्रुप में 6 एनिमल्स हैं। तो पहला ग्रुप जो है वो प्लेन कंट्रोल ग्रुप होता है, इसमें सिर्फ नॉर्मल कंट्रोल डाइट पे रखेंगे, कोई मेडिकेशन नहीं चलेगा इसमें। और सेकंड ग्रुप जो है हाइपरलिपिडेमिक रैट,
इसमें ये नेगेटिव कंट्रोल ग्रुप है, इसमें मेडिकेशन नहीं चलेगा, लेकिन सिर्फ हाइपरलिपिडेमिया इंड्यूस करके नेगेटिव कंट्रोल पे रखेंगे विदाउट मेडिकेशन। और थर्ड ग्रुप जो है हाइपरलिपिडेमिक रेट ट्रीटेड विद हाइड्रोअल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट ऑफ, ये डोज है एनिमल कन्वर्ट करने के बाद जो है ये डोज निकला है, लो डोज पे इसको 2 वीक के लिए देंगे। और एक हाई फोर्थ ग्रुप है जिसमें हाई डोज दिया गया है 816 मिलीग्राम 2 वीक के लिए। और एक कंपैरेटिव ग्रुप है जिसमें हम स्टेटिन लिए हैं 30 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से 2 वीक के लिए। At the end of experimental study, rat's blood will be withdrawn under light ether anesthesia and allowed to coagulate at room temperature. Then a centrifuge for 10 minutes. The serum will be separated and used for biochemical estimation. ये जो parameters हैं इसको जो serum निकाल के फिर ये सारे parameters check करेंगे हम, total cholesterol, triglyceride, high density lipoprotein, low density lipoproteins. An statistical analysis data will be collected and analyzed statistically by using appropriate statistical test. Does the study require any investigation or intervention to be conducted or send a, yes, animal? The proposal will be sent for ethical committee for its approval. ये रेफरेंसेस हैं। Improper digestion of chyme क्या मतलब सर? जो काइम स्मॉल इंटेस्टाइन से लीवर में जाता है सर, तो वो अगर जिगर में बरूदत रहेगा तो फिर वो अच्छे से डाइजेशन नहीं कर पाएगा, उस वजह से। काइम वर्ड जो यूज करते हैं वो इंटेस्टाइन के लिए यूज नहीं करते सर। जो जी जिस काइम में जो बेसिकली जूस जाता है उसको काइम वर्ड यूज करते हैं, काइम नहीं यूज करते। काइम काइम तो स्टमक में होता है। नहीं नहीं स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है ना सर काइम? वो आता है तो वो तो डाइजेस्ट ही नहीं हुआ तो एब्जॉर्ब कहां से होगा? तो काइम सर काइम कहते हैं जो स्मॉल इंटेस्टाइन में बाइल जूस के साथ जो मिक्स होता है उसको काइम कहा जाता है सर। फैट का इमल्सिफिकेशन होता है वहां पे अगर लिपिड होता है। काइम काइम बोले पता नहीं सर, लेकिन मैंने काइम ही पढ़ा है सर। स्मॉल इंटेस्टाइन में जो होता है वही कहा जो मिक्सिंग होती है ना, जो फूड जो आप टेक करते हो उसकी मिक्सिंग आपने ये क्या कहा कि इंक्रीज इन ब्रोदक ऑफ लीवर, लीवर का नॉर्मल टेम्परेचर क्या है? हॉट है सर। अगर उसमें ब्रोदक आ जाएगी तो ऑब्वियसली बात है उसकी एक्टिविटीज
एक्चुअली मैंने वही कहा कि वर्ड काइंड एक्चुअली ये था जी सर मैं कर लूंगी देख लूंगी सर बाकी कांसेप्ट के लिहाज से गलत नहीं है तो और किसी स्टडी के लिए हम लोग बुजुर्ग की जरूरत है लैब की जरूरत है हम लोग को डिपार्टमेंट से प्रतिनिधि बोले हैं कि काम गया मशहूर ने कहा ना तो कहाँ काम गया कहाँ तक गया ये आप लोग डिपार्टमेंट के अलग बताएं इसके प्रोसेस में असल में दिक्कत आनी आप ये दो लेवल पे काम होना है एक तो आपको इसको कलेक्ट करके प्रोसेस करनी दवा तैयार करनी है आपको कहाँ करेंगे आप जो उसको सुखाएंगे इन्वेस्टिगेटर में रखेंगे या फिर सॉफ्टवेयर सपोर्ट से उसका एक्सट्रैक्ट निकालेंगे दो एक्सट्रैक्ट है ना जी सर ठीक है दोनों कहाँ निकालेंगे फिर आपको फीडिंग का प्रोसेस आता है उसके लिए आपके पास अभी कोई गाइडलाइन नहीं है आपने मेंशन भी किया दूसरे लैब से मदद लेंगे केसेस तो ये तो कॉलेज प्रोवाइड करेगी ना सर सिटी में कह रहा हूं आप कॉलेज का पार्ट है बाहर नहीं तो वो लैब कहां बनेगी ये आपको इसमें ये भी लिखना है कि स्टडी होगी कहां या तो आपने ऐसा बना लिया जो स्पेस में है कहीं जगह नहीं सर ये एक्चुअली हम लोगों को पता नहीं है कि कहां पे होगी तो ये सर होना चाहिए आप फिर नाम आपका है सिनॉप्सिस पे प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर आप नहीं तो वो बोल रहे हैं कि कॉलेज ही बताएगा तो उसके बारे में पहले कमेटी बैठेगी फिर उसके बारे में बात करेंगे अब नहीं हो पाया तब आपके पास क्या दूसरा प्लान है दूसरी यूनिवर्सिटी में जाके करना पड़ेगा सर जामिया या फिर अलीगढ़ यही ना कि आपको प्रिपेयर ड्रग भी करना है उसके बाद छह ग्रुप आपने लिया है स्टडी कब होगी उनको फिर एक पहले कंट्रोल देना है डाइट करके यूज करना है कुछ और ग्रुप का वो कैसे कर पाना है सब थोड़ा शुरू कर लीजिए वो तो चलिए एनिमल हाउस वहाँ मिल जाएगा तो वहाँ जाके कर लेंगे स्टडी लेकिन ये ड्रग प्रिपरेशन जो आपने कहा कि हम करेंगे खुद से वो थोड़ा कंसर्न का क्वेश्चन है यही चीज आएगी मौजाद वालों वो दवा कैसे तैयार करेंगे अब चूंकि बहुत करीब हम आते जा रहे हैं दो से तीन महीने में अगर एग्जाम हो जाता है तो सेकंड ईयर आपका स्टार्ट होता है स्टडी का अभी से अगर कंसर्न नहीं करेंगे तो सामान आएगा कब इस हिसाब से जैसे कॉलेज चल रहा है इस हिसाब से तो दो सदी लग जाएगी आपको सामान आने में जो आदमी रन कर रहा है उसको पता ही नहीं कि स्टडी कैसे होनी है कुछ पूछो तो इनकम ही नहीं है तो उसको कंसर्न होना पड़ेगा जब आपके टीचर पार्टी दे सकते हैं बार जाके पूछे उनसे दवा कैसे आएगी मैंने कैसे पार्टी देते हुए क्यों नहीं पूछे अकेले बंदे को बोलता कोई बोलता ही नहीं कुछ जो भी हो समझ लीजिए आप
हम लोग इसका कंसर्न हमने कि भाई मेरी को गलती से सब सफर नहीं करना चाहिए ना, आपको एक टाइम पे कम करके निकल जाना है। तो ये कब डिसाइड होगा, दो साल बाद? फर्स्ट ईयर में यही होता है, या तो डिसाइड, यूनिवर्सिटी का मसला मैं बता रहा हूँ प्रैक्टिकली, वो अपने आप से करके एक दिन में झाड़ देगा पल्ला। उसको करना क्या, एक पेपर निकाल देना है, दो आदमी को मीटिंग करके हम मान रहे हैं, जिसको उसने एक बार परमिशन दिया है दोबारा उसको रजिस्टर करने का कोई मसला नहीं, वो लोग एक दिन बैठ के कर देगा। लेकिन मसला है आपकी प्रिपरेशन कैसी है उस प्रोजेक्ट को लेकर। जैसे आपका एग्जाम खत्म होता है, अभी हम एग्जाम के लिए बैच तैयार होगा, एग्जाम लेंगे, जल्दी जल्दी वो सारा काम पीछे से सब। लेकिन आपका लैब तैयार होना चाहिए या फिर जो ड्रग प्रिपरेशन है कहाँ से आएगा? कभी भी बाय स्टडी आप जो है ना किसी भी कंपनी की ड्रग खरीद के नहीं कर सकते हैं काम।